सत साहेब नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक त्यागी आप सब लोगों का स्वागत करता हूं अपने एक्यूप्रेशर यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे स्नोरिंग खराटों के बारे में। जिन लोगों को खराटे आते हैं उनके लिए इस वीडियो में आज हम आपको ट्रीटमेंट बताएंगे एक्यूप्रेशर के द्वारा आप कैसे इसको कंट्रोल कर सकते हैं। ठीक है, तो इसका मुख्य कारण होता है मोटापा ही माना जाता है कि मोटे व्यक्तियों को ज़्यादा खराटे आते हैं और इसके बहुत से कारण होते हैं। तो इसमें आप कैसे ठीक करेंगे आइए जानते हैं। ठीक है, पॉइंट पर आते हैं क्योंकि टाइम का थोड़ा अभाव रहता है। कारण कोई भी है, हाँ इतना मैं ज़रूर कहना चाहूँगा, अपना दिनचर्या को सही करें, टाइम पर सोएं, टाइम पर उठें और व्यायाम ज़रूर करें। 20 मिनट, ज़्यादा नहीं तो 10 से 15 मिनट 20 मिनट आप एक्सरसाइज ज़रूर करें और अपने वेट को कंट्रोल रखें। ठीक है, तो इसमें एक्यूप्रेशर पॉइंट कौन से होंगे? पेरिकार्डियम का 6 नंबर पॉइंट P6 बहुत ही अच्छे पॉइंट हैं, इनको आप यूज़ करिएगा, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। काफ़ी पेशेंट पे हमने ये ट्रीटमेंट दिया है और संतोषजनक रिजल्ट मिला है। P6 कंसेप्शुअल विसल CV4 6 और 8 3 पॉइंट होंगे CV मेरिडियन पर, CV4 CV6 CV8 P6। एक पॉइंट होगा किडनी का 1 पॉइंट, 1 नंबर पॉइंट K1। ठीक है ना, और स्टमक 36 और गवर्निंग विसल GV20। तो ये 7 पॉइंट होते हैं, 1 2 3 4 5 6 7। सभी पॉइंट को सीडेट किया जाएगा, बहुत साइड में पॉइंट यूज़ होंगे। ठीक है, सीडेट मतलब येलो मैग्नेट विजिबल रहेगा, येलो मैग्नेट विजिबल रहेगा। 7 पॉइंट है, बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट है चाइनीज एक्यूप्रेशर का खराटे के लिए। जिन लोगों को खराटे आते हैं उनके लिए पॉइंट की लोकेशन जान लेते हैं। K1 आपके लिए नया पॉइंट है, अभी तक शायद किसी वीडियो में नहीं बताया गया है। पॉइंट को दोनों ही हाथों में यूज़ करना है। ये किडनी का 1 नंबर पॉइंट है, मिडल फिंगर में, स्मॉल फिंगर की साइड कोने पर ही होगा, बिल्कुल कॉर्नर पर K1 पॉइंट। P6 पॉइंट काफ़ी यूज़ होता है इंडेक्स फिंगर में, जॉइंट से नीचे। और CV4 पॉइंट आपको बताया है, ये रिंग फिंगर और मिडल फिंगर के बीच में CV मेरिडियन होता है। ये लाइन होती है, जस्ट इसके साथ CV4 पॉइंट होगा। ये CV4 पॉइंट है और ये वाली लाइन और ये दूसरी लाइन, दोनों के सेंटर में CV6 और इस लाइन से थोड़ा ये टच करता हुआ CV8 पॉइंट। CV4 CV6 CV8 ये आप सुजोग चार्ट में भी देख सकते हैं। अगर आपके पास चार्ट नहीं है तो आप हमारे यहाँ से मंगा सकते हैं। स्टमक 36 मिडल फिंगर में जॉइंट के साथ, थंब साइड में स्टमक 36 और GV20 बिल्कुल टॉप पर होगा थंब के, गवर्निंग विसल 20। ठीक है, तो 1 2 3 4 5 6 7 पॉइंट हो जाते हैं। सब पर येलो मैग्नेट लगेगा। मैग्नेट को टेप पर इस तरीके से लगाएंगे, वाइट पार्ट मैग्नेट का स्किन को टच करेगा और येलो विजिबल रहेगा। P6 K1 CV4 और CV6 CV8 दो मैग्नेट और लगेंगे।
ST36 और गवर्निंग विसल 20। ठीक है, गवर्निंग विसल 20 ये पॉइंट है। और K1 ये 3 मैग्नेट है, CV4, CV6 और CV8 और स्टमक 36 ये वाला पॉइंट। ठीक है, तो दोनों ही हाथों में पॉइंट लगेंगे और कम से कम 12 घंटे आप इन पॉइंट्स को यूज़ करिएगा। रात को लगाइए, सुबह निकाल दीजिए। आप देखेंगे काफ़ी पेशेंटों को तो हमने देखा है फर्स्ट डे से ही बहुत उनको रिजल्ट मिलना बहुत ही अच्छा शुरू हो जाता है। और अगर आपकी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा पुरानी है तो 3-4 बार आप जब इन पॉइंट्स को यूज़ करेंगे तो रिजल्ट मिलना शुरू हो जाता है। और पॉइंट्स को लगातार यूज़ करिए जब तक कि आप पूरी तरीके से ठीक नहीं हो जाते, आपके खराटे पूरी तरीके से ठीक नहीं हो जाते। ठीक है, इन पॉइंट्स को आप लगातार यूज़ करिएगा। कमेंट्स में ज़रूर बताइए इससे आपको कितना फ़ायदा होता है। ठीक है दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे कि और भी लोगों को आराम मिल सके इन पॉइंट से, क्योंकि आप भी जानते हैं खराटे की समस्या घर घर में है और कई बार झगड़े का कारण बन जाती है। ठीक है दोस्तों, नए वीडियो में फिर मिलेंगे नए पॉइंट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, सत साहिब। किसी भी पॉइंट के लोकेशन में आपको कोई दिक्कत है तो आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, आपकी हेल्प की जाएगी। ओके, थैंक यू।